क्या आप भी एक्सपल्स 210 लेने का सोच रहे हो और आपके भी मन में डाउट है कि इंजन में टैपेट नॉइज, इंजन ऑयल लीक और रस्टिंग का प्रॉब्लम है, तो आप सही वीडियो पे आए हो। मेरा नाम है कपिल और मैं इस बाइक का ओनर हूँ। मैंने अभी ये गाड़ी रिसेंटली परचेस की है जैन 2026 में। तो मैं आपको पूरा ऑनेस्ट रिव्यू दूंगा इसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स है और क्या क्या नहीं, और आपके मन में जो मेन डाउट है वो पूरे क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले मैं आपको रनिंग दिखाता हूँ। मेरा अभी पूरा टोटल 577 किलोमीटर ऑलरेडी चला है गाड़ी, और सर्विसिंग अभी बाकी है। तो सबसे पहले आते हैं ऑयल लीक। तो ये है मेरा इंजन। आपको किधर से ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे ऑयल लीक हो चुका है? ये देखो, 2 हफ्ते से गाड़ी धोया नहीं है, बट ये देखो कुछ आपको दिख रहा है, कुछ ऑयल लीक नहीं है। ये हो गया पहला डाउट। अभी आते हैं रस्टिंग पे। रस्टिंग होगा स्टील के जगह पे। अभी आपको मैं स्टील के ये दिखाता हूँ। ये देखो, ये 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 मेरे को तो अभी तक रस्टिंग नहीं दिख रही है। ये देखो, क्योंकि ब्लैक इस पे तो नहीं दिखेगा, स्टील का है, नो रस्टिंग नो रस्टिंग। और रिंग्स तो ऑलरेडी ब्लैक है, तो उस पर रस्टिंग आपको दिखेगा भी नहीं आया तो। और मेरे को तो कुछ मतलब लगता नहीं है कि वहाँ पे रस्टिंग आएगा। अभी सबसे मेन प्रॉब्लम जो आपको देखना है, इंजन नॉइस, इंजन टैपेट नॉइस। तो उसके लिए मैं पहले गाड़ी चालू करता हूँ। तो मैं यहाँ पे माइक रखने वाला हूँ। आपको जो इंजन का टैपेट नॉइस का प्रॉब्लम लग रहा है, ये मैं पूरा क्लियर करने वाला हूँ। साइड से गाड़ी जा रही है, उसका आवाज़ है। तो अभी आप कंटिन्यू देखो। ये मैंने गाड़ी शुरू की। उसके बाद साइलेंसर का आवाज़ देखो। तो अभी मैंने आपको ऑलमोस्ट सारा जो आपके मन में जो मेन वाले डाउट थे, क्योंकि वो डाउट मेरे भी मन में थे और मैंने गाड़ी अभी 10-15 दिन पहले ली है। तो मेरा ये वीडियो बनाने का एक ही मोटो था कि आप लोगों को कुछ परेशानी ना हो, क्योंकि मेरे मन में बहुत सारा डाउट था कि मैं लूँ कि नहीं लूँ कि नहीं। क्योंकि ऑलरेडी गाड़ी ये 2,10,000 का है। इसका प्राइसिंग मतलब थोड़ा सा कॉर्पोरेट डिस्काउंट लोगे तो 4,000 ऑफ है, बाकी 2,10,000 में ही मिलेगी आपको। मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे कि गाड़ी लूँ कि नहीं, और ऑनेस्टली बोलूँ तो जो ये बैचेस रहते हैं गाड़ी के, मेरी गाड़ी बनी है नवंबर 2025, मैन्युफैक्चरिंग 25 की है, नवंबर मंथ की, ठीक है। बट जिनका मैन्युफैक्चरिंग उससे पहले बैच का है, तो उनको ऑनेस्टली वो प्रॉब्लम आ रहे हैं। उनको टैपेट नॉइस का प्रॉब्लम है, रस्टिंग का प्रॉब्लम है। रस्टिंग का प्रॉब्लम कुछ बड़ा नहीं है, बहुत चिल्लर प्रॉब्लम है। ये नट बोल्ट के अंदर दिखेंगे आपको। अभी मुझे तो नहीं आया है वो, बट वो कुछ प्रॉब्लम गिनो भी मत। और इंजन ऑयल लीक जो रहता है वो बहुत नॉर्मल होता है। इंजन ऑयल लीकेज का कुछ पैनिक होने का काम नहीं है, वो तो सादे हर गाड़ी में थोड़ा थोड़ा सा लीकेज होता है, तो उससे कुछ प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। मेन प्रॉब्लम आएगा आपको इंजन टैपेट नॉइस। तो नए बैचेस में तो इंजन टैपेट नॉइस कुछ दिख नहीं रहा है। अभी तो मुझे नहीं आया है, मैं अभी वीडियो बना के डालने वाला हूँ। बट अगर आगे आया तो मैं आपको पूरा वीडियो बनाऊंगा उसके ऊपर और उसका सोल्यूशन बताऊंगा। अभी मैं कल गाड़ी सर्विसिंग के लिए डालने वाला हूँ, और अभी तक मुझे एक ही प्रॉब्लम मिला है, वो ओडोमीटर पे है। वो मैं दिखाता हूँ आपको, जिसको ओडोमीटर बोले तो ये क्लस्टर गाड़ी का, यहाँ पे ये जो फ्यूल बार है ना, इसमें प्रॉब्लम आ रहा है। क्योंकि बस एक ही प्रॉब्लम मुझे दिखा है अभी तक गाड़ी में, ना ब्रेकिंग का प्रॉब्लम है, ना एबीएस का प्रॉब्लम है। परफॉर्मेंस तो इतना तगड़ा है गाड़ी का कि मैं क्या ही बताऊँ। जस्ट प्रॉब्लम आ रहा है मुझे ओडोमीटर में, वो एक ही बार आया। अभी 570 किलोमीटर चलाया मैंने, उसमें एक बार ये फ्यूल बराबर नहीं दिखा है उसने, बस। वो तो 100 में से एक बार ऑटोमोबाइल में चलता है। कोई भी ओईएम मार्केट में गाड़ी लाता है तो वो डिफेक्टलेस नहीं रहती है, उसमें डिफेक्ट रहते हैं।
और धीरे-धीरे जो कस्टमर के जो रिव्यूज़ आते हैं वो एक-एक डिफेक्ट सॉर्ट करते, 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 करते गाड़ी बनती है। तो अभी ये एक्सपल्स 200 का इंजन नहीं है, ये पूरा नया सेटअप है इनका, एक्सपल्स 210 का। तो इसमें ऑब्वियसली जो पहले बैचेस थे उनमें प्रॉब्लम आएगा। अभी ये लेटेस्ट वाली बैच है, अभी इसमें तो मुझे कुछ नहीं दिखा है, बट अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आया तो मैं आपको फिर से वीडियो बनाऊंगा और आपके लिए, अगर आप वेट कर रहे हो गाड़ी के लिए, गाड़ी लेने के लिए, तो आपको हेल्पफुल रहेगा। तो अभी जो आने वाले वीडियोस है उसमें मैं क्रैश गार्ड लगाने वाला हूँ। गाड़ी के लिए जो भी एसेसरीज लिए है उसके सब प्रॉपर वीडियो बनेंगे, जैसे कि टायर इन्फ्लेटर, आपको इसमें वो जैक मिलता है वो कैसा यूज़ करना है, इसका नेविगेशन ब्लूटूथ कैसे कनेक्ट करना है, गाड़ी का जितना भी मॉडिफिकेशन रहेगा उसके वीडियोस आने वाले प्रॉपरली, एक से मतलब फटाफट वीडियो छोड़ने वाला हूँ मैं, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। और आपके मन में जो भी डाउट है तो आप मुझे इंस्टा पे फॉलो कर लो, वहाँ पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो। और दूसरी बात ये कि अगर ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में। हर हर महादेव।